हाय गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। अभी मैं पदुम से निकल रहा हूँ। ऑलमोस्ट 8:30 हो गए हैं और फिर मैंने डिसाइड किया कि जब हम इतनी दूर तक आए हैं तो शीला वाटरफॉल देखते हुए जाते हैं। थोड़ा सा डीटूर होगा बट ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो इसको देख के उसके बाद हम अपनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ निकलेंगे और वो मैं आपको रास्ते में साथ साथ बताता जाऊँगा जो स्टॉपेजेस आते जाएंगे। सो चलते हैं शीला वाटरफॉल। ये रास्ता जाता है शीला की तरफ और अगर मैं लेफ़्ट जाऊंगा जो कि मुझे जाना है, और वो जो राइट में आप देख रहे हो वो जाता है ले। ये भी नया रास्ता बन रहा है तो इतना अच्छा है नहीं, और इसमें अगर गर्मी ज़्यादा होती है तो नाले भर जाते हैं जो कि कारगिल वाले में नहीं है। तो हम अपनी चलते अपने रास्ते पे, और वो वाले रास्ते से हम कल ट्राई कर रहे थे। वो वाटर जहाँ पे वाइट कलर की बिल्डिंग है वो स्कूल है, हाई सेकेंडरी, तो वहाँ से ट्राई कर रहे थे, पर वो बारिश हो गया तो फिर मैंने उसको ड्रॉप कर दिया आइडिया। वो छोटा पड़ता है बट वो अभी नया रास्ता बन रहा है गांव वालों के लिए, और ये पुराना है जो लोग पहले से यूज़ कर रहे थे, बट अब उनको नया रास्ता दिया जा रहा है क्योंकि स्कूल को भी इजी एक्सेस मिल जाए। तो वो वाइट कलर की बिल्डिंग जो आप देख रहे हो, और वो जो आप पेड़ देख रहे हो वहाँ मैं रुका हुआ था। जहाँ पे ऑरेंज कलर की बिल्डिंग दिखेगी उसके सामने जो पेड़ है वहाँ मैं रुका हुआ था, तो मुझे ये रास्ता वहाँ से दिखता था। ये व्यू देखो यार, कौन कह सकता है ये इंडिया है। सो गाइस, अब थोड़ा सा वॉक करना पड़ेगा वाटरफॉल तक, और क्योंकि ये ऊपर वाला रोड तो नहीं था जिससे मैं आया था, वही सही था। और थोड़ा पास जाके आप लोगों को व्यू दिखाता हूँ इसका। वाह, ये मिस हो जाता तो बड़ा दुख होता है यार। और मेरे ख्याल से बहुत ठंडा है। तो गाइस, मैं पदुम से निकल चुका हूँ और नेक्स्ट डेस्टिनेशन है हमारी, एक तो पता नहीं क्या हो गया, मुँह सूख रहा। नेक्स्ट डेस्टिनेशन है हमारी रंगदुम। वहाँ पे एक मोनेस्ट्री भी है, देखते हैं कैसे। रोड थोड़ा ऐसा ही रहेगा, तो अगर टाइम से पहुँच गए तो मोनेस्ट्री देखेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आगे और रास्ते में अच्छी चीज़ें हैं देखने को। ये व्यू कितना प्यारा है वैली का, ऐसा व्यू। और ईयरफोन्स में कुन फाया कुन और बुल्ला की जाना में कौन चल रहा हो, अल्टीमेट फील आ जाता है। रोड भले ही जितनी ख़राब हो, पर व्यू देखो। झूले, यहाँ के लोग तो ऐसे नॉर्मली वॉक करते हैं ना, आपको अपने ऊपर शर्म आ जाएगी। यहाँ थोड़ा सा वॉक या कुछ करना पड़ जाए ना, ऐसे हार्ट बीट तेज हो जाती है, मुझे पता नहीं कितना चल लिया।
अच्छा लग रहा है, कितना ग्रीन ब्लू, पीछे ड्राई माउंटेन्स, सुपर और ख़राब रोड और अच्छा उससे, इससे आप स्लो चलाओगे, अच्छे से देख पाओगे व्यू को। यार पता नहीं ये रोड कब इम्प्रूव होगा, अब तो इन्होंने खाली ग्रेवल्स फेंक रखे हैं, इतने कंट्रोल में चलानी पड़ रही है गाड़ी। व्यू तो बहुत अच्छा है, वहाँ से आ रही है सामने से। अब देखा क्या बात, इतनी ऑफरोडिंग वर्थ इट है। जब तक ग्लेशियर के पास थे तो एकदम ठंडा लग रहा था, अब ग्लेशियर से थोड़ा दूर आ गए हैं